हेलो हाय नमस्ते अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू एजे ब्लॉग गाइस हाल आज ऐसा हो गया अपना कि अब जा रही है अपनी गाड़ी सर्विस। गाड़ी में आवाज़ फुल आ रही। अगर काम छोटा रहा तो अच्छा फ़ायदा है अपन को, यानी तो काम बड़ा रहा तो एक दिन गाड़ी नहीं रहती अपने पास। फिर वक्त अपन ट्रैफिक में अटके हुए गाइस। ट्रैफिक जो ज़्यादा है यहाँ पे देना है, जाके सर्विसिंग को दे देना है गाड़ी। इससे पहले पूरी रेडी हो गई तो अच्छा रहता गाड़ी। तो एक के दिन जाते घोषणा बांटने ये करने वो करने उसमें वो नहीं होना। समझे? अब निकला जा रहा हूँ, गाड़ी दे देंगे सर्विसिंग में। आज सुबह से कुछ भी शूट नहीं कर आए थे। हमारे नवीन भाई भी आ गए, दोस्त साहब आज से दबा के सेट हो गए। तो ट्रैफिक के बाद मिलता हूँ मैं आप लोगों से। गाइस वही भाई आए हुए, वही भाई अरे वही भाई आए हुए कहीं जाना है क्या? कुछ ले जाना है? अरे यार माना की कर रही बारात जा रही है। पहली बार शादी देखो यार, जो बाजी के साथ पटाखे उठाके ले लेंगे पूरा, लेकिन नाचने वाले कोई भी नहीं है। मैं तो लिलीपुट तो यार हमारे लाला की शादी अभी टाइम है लाला की शादी को, लेकिन प्लानिंग कर रहे हैं अभी से क्या देखो निकले जैकेट साफ पड़े, सर्दी कुछ हो रही पूरी भर भर के जिमने लगाए। अरे भाई आंख पे आ जा भाई ने, अरे भाई आंख पे आ। ये देखो गाइस सर्कल प्लास्टिक के बटरफ्लाई है, हवा है तो भी
देखो गाइस कितने देखो पूरे, यहाँ पे भी है, वहाँ है पूरे। इसको जूम कर, कोसी ये बड़े वाले, हाँ ये बड़े वाले। भाई तेरे ने मोए भाई कितना बोल रहे? फ्री में लेके जाऊँ? बात पे रहे फिर आप, हाँ बात पे रहा। इन्हें लाके दिखाया देखो गाइस हमारे को, ये लिलीपुट। अभी एक लिलीपुट इसके सर का ही था ना मोई, वहाँ पे देखो। वाइट वाली भी अच्छी है, देख मोई ठहर के सो पूरे भाईतरीन है गाइस, भाईतरीन बोले तो भाईतरीन। वही भाई भी यूट्यूब चैनल शुरू करे वहाँ। हाँ रहने दो बात तुम्हारे इंस्टा की स्टोरी आती है क्लासरूम बोल के डाल। भाई क्लासमेट्स रहे भाई, सुने इंस्टा की स्टोरी आती है मोई भाई की हमारे। मोई भाई देखो घास ले लेके जा रहे, बुला के घास ले लेके जा रहे। यहाँ देखो छोटे छोटे बच्चे, ये देखो हमारे मोई भाई की ड्राइविंग देखो। रोड नहीं है अभी डल रही थी, हम लोग ओपनिंग कर दिए रोड की, डब्बे लगा दिया यार भाई, पूरा पैक है मोई भाई। तुम क्या करना वाले मोई भाई हमारे? अरे यहाँ है ना रास्ता, रास्ता है, मिल गया रास्ता। जो गाइस कहाँ से निकाल रहे हैं? यहाँ से निकाल रहे हैं। ओके रे भाई, लगता पानी है ड्रम में, चल चल ले ले। बता मंजिल पार हो गई हमारी। ये देखो अम्मा, इसके नीचे से जाना है। दे भाई, अरे शादी भी नहीं हुई ने भाई। कोई कुछ में बोलता दे बोले, मैं नासिक गया था घास लेने को। देखो वही भाई देखो, तुम ये करो था अपने बच्चियां जो घर में देखो वर्क फ्रॉम होम बना बोले नहीं, 3 दिन के लिए वर्क फ्रॉम होम है भाई। क्या है मालूम, बकरीद के बाद सही बोटियाँ धोना है, सुने वर्क फ्रॉम होम है, नलियाँ बोटियाँ और अपना बट पूरा धोना है। क्या बोलते सही है, इसलिए ना जिसको भी अप्लाई करना है डीएम करो, ले लेंगे हम। ओके वर्क फ्रॉम होम है, पहले बोल रहा हूँ मैं, बोटियाँ गर्म पानी में धोना पड़ता, क्या है और एकदम साफ। गाइस घर को जा रहा हूँ, देखो ज़्यादा कुछ नहीं करे, ये बड़े गाड़ियाँ ये पीछे आगे पीछे बीच में हम लोग वो दो और ये बिस्किट के बीच में क्रीम बोलते नहीं, वैसे हम लोग आए। खैर अब घर को जा रहा हूँ, देखो ठीक है ना गाइस।